मैं योगाचार्य भारती, मेरे चैनल शिव योगिनी में आप सभी का फिर से एक बार स्वागत है। दोस्तों, यदि आपको भी रहता है बहुत ज्यादा जुकाम, तो किस प्रकार से आप अपने जुकाम को दूर कर सकते हैं योग के माध्यम से। आज मैं आपको कुछ ऐसे आसन बताऊंगी जिनकी सहायता से आप अपने जुकाम को ठीक कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला हमारा आसन है शीर्षासन। वज्रासन में बैठ जाएं, आंखों को बंद करें और शिथिल करके शरीर को, उसके बाद आप इसे शुरू करेंगे। इस प्रकार से आपने घुटनों को और बटक्स को ऊपर उठाते हुए धीरे धीरे अपने पैरों को ऊपर की ओर उठाना है और धीरे धीरे इन्हें सीधे करने का प्रयत्न करें। आपकी कमर बिल्कुल सीधी रहेगी। इस प्रकार से बिल्कुल सावधानी पूर्वक धीरे धीरे बिल्कुल सीधा करें। हाई ब्लड प्रेशर वाले हृदय रोगी और जिनको जीर्ण कब्ज होता है, गुर्दे के रोग होते हैं, या फिर निकट दृष्टि दोष होता है, दुर्बल नेत्र वाहिका दोष होता है, नेत्र शोथ और जीर्ण ग्लूकोमा, कानों में सूजन या सिर में किसी भी प्रकार की कोई प्रॉब्लम होती है, उन्हें यह नहीं करना है। गर्भावस्था या मासिक धर्म के समय भी अभ्यास वर्जित है। और सर दर्द या माइग्रेन के उपचार के लिए इस आसन को करने का परामर्श दिया जाता है, लेकिन जिस समय दर्द हो रहा है उस वक्त आपको यह अभ्यास नहीं करना है। इसके लाभ होते हैं कि आपके जुकाम के लिए बहुत अच्छा इसलिए है क्योंकि फेफड़ों से कार्बन डाइऑक्साइड और जो जहर होता है या फिर जैव विष या जीवाणु होते हैं वह निकल जाते हैं। दमा, हे फीवर, मधुमेह और रजोनिवृत्ति यानी कि मासिक धर्म के लिए बहुत अच्छा है। उससे पहले यदि आप करें, यदि आपको कोई प्रॉब्लम आ रही है। और पीयूष ग्रंथि में इसका प्रवाह, रक्त प्रवाह बढ़ाता है, तो यह बहुत अच्छा आसन है। और बहुत सारे विकार होते हैं जो कि इससे दूर होते हैं। पीठ के ऊपर पड़ने वाले दबाव जो है समाप्त हो जाते हैं इस आसन के रोज़ाना अभ्यास से। तो रोज़ाना इसका अभ्यास कीजिए, आपका जुकाम धीरे धीरे, आजकल अभ्यास करेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि कोरोना का डर है, तो आप लोग इससे बचे रह सकते हैं यदि रोज़ाना इसका अभ्यास करते हैं। और दीवार के सहारे कीजिए स्टार्टिंग में, उसके बाद आप बिना दीवार के कर सकते हैं जब आपकी प्रैक्टिस अच्छी हो जाए। अब अगला अभ्यास आपका है सर्वांग आसन। तो सर्वांग आसन के लिए तैयार हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले शीर्षासन के बाद आपने ये पोजीशन रखनी है जिससे कि आपका सर दर्द बिल्कुल ना हो। कुछ देर इसी में रहना है। इसमें थोड़ा आराम करने के बाद आपने अगला अभ्यास करना है सर्वांग आसन, अपने जुकाम को ठीक करने के लिए। आप कमर के नीचे तह किया हुआ कंबल भी लगा सकते हैं। और इस प्रकार से आपने धीरे धीरे पीछे की ओर जाना है। हलासन के समान ही पीछे जाने के बाद आपने धीरे धीरे अपने पैरों को ऊपर उठाना है। उससे पहले अपने हथेलियों को आप कमर के ऊपर बिल्कुल सीधे तरीके से उसे सेट कर लीजिए और अपने पैरों को धीरे धीरे ऊपर की ओर ले जाएंगे और सीधा करने का प्रयत्न करेंगे। यदि आप बिगनर्स हैं, आपके पैर सीधे नहीं हो रहे, तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं जैसे आपको दिखाया जा रहा है। और आदर्श रूप में सर्वांग आसन का अभ्यास हलासन के ठीक पूर्व करना चाहिए हमेशा। और हलासन के उपरांत हमेशा मत्स्य आसन करना अनिवार्य होता है। और जिनकी बढ़ी हुई थायराइड होती है, सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस, स्लीप डिस्क, हाई ब्लड प्रेशर, हृदय रोग, उन्हें यह अभ्यास नहीं करना है। और यह आसन भी आपके जुकाम के लिए बहुत अच्छा है। और एक और बात, मासिक धर्म और गर्भावस्था के अंतिम दिनों में इस आसन को आपने नहीं करना है। यदि आप इस आसन को रोज़ाना करते तो आपका जुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा, क्योंकि इसका जो प्रभाव है वह भी आपके श्वास प्रश्वास को बिल्कुल पर इसका बहुत ज़्यादा अच्छा असर पड़ता है, तो बहुत ही अच्छा है। पैराथायराइड ग्रंथि पर असर पड़ने के कारण आपको ये कोल्ड से राहत दिलाएगा। अगला अभ्यास है आपका हल आसन। तो पीठ के बल लेट करके इस प्रकार से आपने करना है। आप डायरेक्ट सर्वांग आसन से भी हल आसन में जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और 5 से 10 चक्रों तक इसका अभ्यास आप कर सकते हैं। तो 5 से 10 चक्र इसके करें। और हर्निया, स्लीप डिस्क, साइटिका, हाई ब्लड प्रेशर, पीठ के किसी भी गंभीर रोग, विशेषकर गर्दन के गठिया रोग से ग्रसित व्यक्तियों को यह आसन नहीं करना है। अब धीरे धीरे से वापस आएंगे और करेंगे काउंटर पोज मत्स्य आसन। अब इस प्रकार से आप इसे करेंगे। और हमेशा सर्वांग आसन और हल आसन के बाद इस आसन को किया जाता है जिससे कि आपको रिलैक्स मिल सके, आपकी कमर को रिलैक्स मिल सके।
तो इस प्रकार से कीजिए। पद्मासन बनाने के बाद अंगूठों को पकड़िए, आपकी कोहनियाँ ज़मीन पर लगी रहेंगी और सर का जो आपका क्राउन भाग है वह ज़मीन पर रहेगा। और आँखों को बंद कर सकते हैं आप, इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा रिलैक्स मिलेगा इसे करने से। आप इस प्रकार से काउंटर पोज मत्स्य आसन कीजिए और रोज़ाना आप जो अभ्यास मैंने आपको बताए हैं वह कीजिए। आपको ज़रूर जुकाम से राहत मिलेगी, आपके कोल्ड से आपको राहत मिलेगी, आपका स्वास्थ्य अच्छा होगा। हरि ओम।